हे ब्रो, व्हाट्सअप एवरीबॉडी। तो कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं। वैसे तो ये ऑलरेडी अनबॉक्स हो चुका है आधा, हमारी नई ड्रिल मशीन। ठीक है, तो लेट्स अनबॉक्स इट। तो जैसा मैंने आपको बताया कि आधी तो अनबॉक्स हो ही चुकी है। तो इससे ज़्यादा एक्चुअली अमेज़ोन से मंगाई है मैंने, लगभग 3300 रुपये की है। तो ये मैंने एक अपने दोस्त के एड्रेस पे मंगाई, उसने किसी अपने जानने पहचानने वाले के यहाँ रखवा दी, तो उनने अनबॉक्स कर लिया ऐसे ही। तो आधा ही अनबॉक्स हुआ है अभी ये। हाँ, मतलब कि इसके बाहर की जो पैकेजिंग होती है अमेज़ोन की तरफ से, पेटी गत्ता जो भी होता है, और इसका बिल तो आधा चिपका था इसमें। तो खैर बिल तो क्या चाहिए, बिल तो है मेरे पास अमेज़ोन का ऑनलाइन जो है। तो वो चलिए जितना बचा है उतना अनबॉक्स कर लेते हैं। अब ये तो पता नहीं कैसे खुलते हैं, नहीं खुलते हैं। ये तो नहीं खुल रहा है, मैं कटर लेके आता हूँ। तो इससे हम इसको कट कर देते हैं। ठीक है, बस हमारा सामान सेफ होना चाहिए, बाकी हमें पैकिंग से क्या करना है। ठीक है, ये हमने काट दिया है इसको तो बाद में देखेंगे, पहले देखते हैं इस बैग में क्या है। ठीक है, ये छोटे मोटे टूल्स को रखने के लिए है बैग, स्टैनली की तरफ से है। स्टैनली का ही मैंने ये थोड़े से जो पेंच हैं, स्क्रूज एंड प्लग सेट 30 हैं, 30+30 30 ये सफ़ेद वाले और 30 ये स्क्रू। और ये है स्टैनली क्या बोलेंगे इसको, पैच वैच ये सॉरी पेचकस, स्क्रू ड्राइवर जिसको बोलते हैं। ये भी यहाँ से लॉक है ये। ठीक है, तो इसको भी कट कर लेते हैं। ये भी कट हो गया है। बस मुझे ये देखना है कि हमें जितना सामान मिलने वाला था उतना मिला है या नहीं मिला है, जितना ऑनलाइन हमको दिखाया गया था। कैसे खुलता है यार, ऐसे खुलता है ये ऐसे बाहर निकलने वाला। बाकी जैसा कि मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं अपने हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो भी मैं अपने सामान की अनबॉक्सिंग करता हूँ उन सब का प्राइस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख के देता हूँ। ठीक है, तो आपको अगर इनका प्राइस जानना है, लगभग ये 3300 का पड़ा है मुझे, लेकिन एग्जैक्ट प्राइस अगर आपको जानना है, अच्छी क्वालिटी का है तो आप डिस्क्रिप्शन में नीचे चेक कर सकते हैं। ठीक है, और बैग में क्या है, बैग में 1 इंच टेप भी है और बाकी बैग में कुछ नहीं। बैग को भी साइड कर देते हैं। इसको खोल के देखते हैं। ये ठीक है, इसको छोड़ो। इस पे एक अनलॉक वाला सिस्टम भी बना हुआ है, पता नहीं क्या होता है इससे। तो बीच में अच्छा, इसको रोकने के लिए जितना हमने खींचा वहीं पर रोकना है। तो ये बीच वाले से, ये नीचे वाले का काम हाथ हल्की, चलो चलेगा, थोड़ा सही है। ठीक है, मतलब अब ये रहा हमारा मेन टूल ड्रिल किट। हमारी इसमें भी बहुत सारा सामान है, तो ये साइड से चिपका हुआ है। ठीक है, हमें ये देखना है कि इसमें सब सारा हमारा सामान सेफ है या नहीं। चलो इसको फाड़
या काट ले, चलो काट ही लेते हमारे के साथ यार से। ये कट गया है और इधर साइड भी हमने काट दिया। और ये रहे इसके लॉक, इनको कैसे खोला जाता होगा। कोई बता सकते हो मुझे लॉक कैसे खोलते हैं? ये रहा हमारे साथ। तो अभी मैं इसको थोड़ा ऑपरेट करके भी दिखाऊंगा कैसे इसे चलाया जाता है। ये रहा हमारा मेन ड्रिल मशीन स्टैनली की, ठीक है। इसके साथ एक ये हैंडल है पकड़ने के लिए, होता है साइड। बाकी इसका यूज़र गाइड ये है, इसमें चाइनीज़ में पता नहीं, मेड इन चाइना ही होगा शायद। चाइना, कोरिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर, इंडोनेशिया, थाईलैंड। इसलिए तो जोर से नहीं बोल रहा। और बाकी मेन चीज़ इसमें इंग्लिश में, चाइनीज़ और पता नहीं कौन कौन सी लैंग्वेज में लिखा है, बाद में देखेंगे, ठीक है। एक है प्लायर, ये तो था वैसे मेरे पास। एक रहा कटर, ओ क्या कटर टूटा थोड़ा सा, जैसा ही है, जैसा भी ऐसा ही है। एक और हमारा यहाँ पर रहा पेचकस, स्क्रू ड्राइवर और ये टूल शायद, हाँ ये गेज टाइप का है एक, और बाकी ये पिन सब देख सकते हैं, इनसे ही ड्रिल होगा, ठीक है। अब कुछ नहीं रहा इसमें, बस इतना सा सामान है, ठीक है। तो अब इसको ऑपरेट करके दिखाऊं एक बार। यार पसीने में गर्मी है बहुत। अब एक बार इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं, चलता भी है, ठीक है। और चलता है तो किस स्पीड में चलता है, ये बटन क्या है, बहुत सारे नॉब्स भी हैं। हाँ, इसकी स्पीड के लिए होंगे शायद कम में, धीरे ज़्यादा स्पीड में चलाना है इसको। अगर लेना हो आपको तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। मुझे लगभग 3300 का पड़ा है, मैं एग्जैक्ट रेट नीचे लिख दूँगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में देख लेना।
और इसका नॉब फुल हाई स्पीड पे करें। कुल मिला के ठीक है। ठीक है, ये है साइड रिवर्स वाला, इधर को चल रहा है। स्टॉप वाला बटन है साइड में। ठीक है, ये है रिवर्सिंग के लिए। ये वाला दे देता है, इसको अगर उधर को कर देंगे तो ठीक है। और बाकी तो पता नहीं क्या चीज़ें हैं इसमें, यहाँ पर वो लगता होगा। ठीक है।